वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सभी को गुड इवनिंग। तो आई होप कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज का राइड है हम लोगों का, थोड़ा सा घूमने जाऊंगा। तो सोचे कि तो एक दोस्त आ रहा है अभी, तो आगे आ रहा है डोमिनर से। तो न्यू लिया है उसका, तो दिखाता हूँ। ये रहा, कहाँ पे तक है उतर के नहीं पता। तो ये रहा उसका डोमिनर। तो देख सकती हो पूरा 400 पूरा। आज का राइड थोड़ा सा तबाही होगा। तो हम लोग जाएगा उधर, वो ख्वाई रोड पे है। तो अभी वो मेरा तोबक देखा है, क्योंकि वो भी ऐसा वाला लेना है। नहीं, वो तो इससे भी ज़्यादा प्राइस वाला लेगा, मेरे को पता है। तो आज का राइड है हम लोगों का ख्वाई वाला। तो देखिए पूरा मोटर लगेगा। थोड़े हम कैसे खींच रहा है देखो। तो देख रहा है यहाँ से ऑफ रोडिंग तो भाई, ऑफ रोडिंग सीरियसली। अगर यहाँ पे बारिश होता तो पूरा शेष खल्लास। तो हमारा इस परी का घर भी इधर है। तो आ जा रहा है हम लोग व्यू पॉइंट पे। तो मेरा तो बुक्स लगा के क्या हालात होगा पता नहीं। मेरा तो बुक्स का अच्छी से नहीं होगा। हाँ रेस नहीं भाई, उसका सीसी देख, मेरा सीसी देख कहाँ से कहाँ। जमीन आसमान का फर्क है, पूरा जमीन आसमान का। उसका हालत कैसा है? रोड का हालत है। तो ये तो बोला कि यहाँ पे रोड सही हो गया है। तो देखा जाएगा रोड कैसा है उन लोग वहाँ। हाँ টাকা তো এটা বেশি সাবস্ক্রাইবার ভিউজ হইলে পাওয়া যায় না না हाँ নিজে থেকে ঘুরে আর কলেজ স্টুডেন্ট তো ঘুরতে যায় কি। तो यहाँ पे अभी भयंकर वाला तो पुलिस, तो अभी पुलिस सब कुछ है। तो सुनना, सब कुछ है तो क्या क्या पकड़ेगा। तो वैसे पूरा मेरा राइडिंग जैकेट पूरा फुल पहन के था। तो मैंने सोचा कि कुछ बोलेगा या पकड़ेगा, बट कुछ नहीं बोला। बस सोचा कि वो लोग ने कंटेंट मिल गया मेरा। तो तो मैं जब आया था तब तो मैं वीडियो नहीं बनाया, क्योंकि मेरा कैमरा ऑफ था। तो उसके बाद पुलिस अंकल ने बोला कि कहाँ जा रहे हो और क्यों जा रहे हो और कहाँ से आ रहे हो। तो मैंने बोला कि हम लोग यहाँ से ही है, वहाँ से ही है। तो उसने सोचा कि मेरा पूरा फुल राइडिंग जैकेट पहन के, इसलिए सोचा कि वो लोग आउट ऑफ त्रिपुरा से आया हम। तो ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग को रुका और टॉप बॉक्स भी चेक किया, बट कुछ नहीं है। और उसके बाद हम लोग को छोड़ दिया। ये अभी खींचेगा, वीडियो बना रहा था मेरा ये। फिर से वही रोड मेरे को समझ में रहा है। हाफ क्यों बना रहा है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। वो भाई साहब, आज का राइड बहुत मस्त है। आज का राइड बहुत मस्त है मेरे लिए। तो देखो, ऐसा रोड हम लोग को बार बार नहीं मिलता। वाह, यहाँ पे रोड सही है। देखो रोड थोड़ा सा मस्त जाता है, थोड़ा सा ऑफ रोडिंग जाता है, थोड़ा सा मस्त जाता है, थोड़ा ऑफ रोडिंग जाता है। तो अभी मैं 400 सीसी चलाऊंगा और ये 200 सीसी चलाएगा। अभी कैसा लगेगा चल पावर देख। तो अभी मैं ये चला रहा हूँ अभी फिलहाल। तो पावर तो पूरा मस्त है, पूरा कोई बोल नहीं सकता। इसका पावर को कोई लाजवाब नहीं है। पूरा फुल पावर, पूरा फुल पावर। तो देखो 400 सीसी का यही मुझे अच्छा लगता है, डोमिनर, क्योंकि मेरा फेवरेट भी डोमिनर है। और ये भी देखो पूरा फुल पावर, पूरा स्मूथली पूरा, और आवाज़ भी सुन सकते हो आप लोग। ये देखो पूरा मस्त वाला।
पूरा मानना पड़ेगा इसको। तो अभी फिर से बाइक चेंज कर लिया। रोड को पूरा बोल नहीं सके, इतना मस्त रोड, और बाइक भी ऐसा वाला मिला तो क्या ही बोलूँ। और पूरा खींचने में बहुत मस्त लगा। वैसे भी मेरा वाला भी कम नहीं है, फिर भी उसका 400 सीसी है, तो कुछ नहीं बोल सकता। और पूरा पूरा फुल तबाही। जेको और डोरेमोन, इसका नाम क्या है? हैं? क्या है? लियो। और हम लोग हम लोग इस जगह पे आया है, और यहाँ से व्यू देखो। जेको और लियो को देखो साथ में, पूरा फुल पावर। दोनों ही बजाज का है, बस मेरा 200 सीसी, इसका 400 सीसी। तो यहाँ से पूरा देखो। और हमारे साथ है परीक्षित। और देखो खोए का रूट वैसे भी मस्त हो चुका है। तो आप लोग बोलता है कि हमेशा मुझे कि मोटो ब्लॉगिंग करो, तो आज कर रहा हूँ। वैसे भी हम लोग का टाइम नहीं मिलता, एग्ज़ाम आ रहा था तो। और अभी से मैं कोशिश करूँगा कि जल्दी मोटो ब्लॉगिंग हो। और हम भी जल्दी मोटो ब्लॉगिंग करेंगे। ये तो सीधा गोप्रो से। हाँ, मुझे पता है। गोप्रो लेगा, उसके बाद करेगा वो। इसका देखो, इसका भी टॉप बॉक्स आएगा उसका बाद में। इसका वैसे पूरा बाइक ही देखने से फुल पावर वाला लगता है, तो सोच के देखो ये कितना पावर होगा हमारा परी। तो हम अभी रील्स शूट किया अभी, मतलब पूरा टॉप एंड। रुको पूरा पहले से दिखा। डायरेक्टली मैं 3 गियर पे देगा है। ओह माँ, ये सही हुआ आवाज़ का। तो हम लोग यहाँ पे रील्स शूट किया। देखो सनसेट भी कितना मस्त लगता है, और यहाँ का व्यू तो लाजवाब। तो हम अभी फिर से उधर थोड़ा जाऊंगा, चल। तो अभी यहाँ पे तो पूरा फोटोशूट किया, वीडियो बनाया। और आ रहा है क्या? तो अभी आप उधर जाके देखूंगा। तो पूरा ऑफ रोडिंग हो गया यहाँ पे फिर से। घुमा लूँगा। यहाँ से देखो पूरा व्यू मस्त वाला दिखाई देता है। तो रोड का भी पूरा मस्त है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और शेयर कर लेना। और मैंने भी 2 मिनट 14 मिनट आज चला दिया पूरा 100 थालिया 3 गियर पे, तो आप लोग देख सकते हो। और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और शेयर कर लेना। और मिलती है नेक्स्ट ब्लॉग पे आप लोग के साथ। तो थैंक यू सो मच, और बाय बाय। नेक्स्ट ब्लॉग पे मिलते हैं। तो लव यू ऑल।